दोस्तों देखिए, वीडियो गेम की जगत पे कोई भी पर्टिकुलर वीडियो गेम यूनिट बनने के लिए एक डेवलपर की जरूरत पड़ती है, बाकायदा एक टीम की जरूरत पड़ती है। डेवलपर या टीम का काम यह रहता है कि एक गेम की आइडिएशन को, उसकी डिजाइन को एक प्रॉपर मुकम्मल गेम पे तब्दील करना, ताकि आप उसको इंस्टॉल करके खेल पाओ। ऐसे में वो डेवलपर मान लो एक गेम तैयार किया जो कि है आदत पे गेम प्ले वाइज हैक एंड स्लैश गेम, तो ऐसा क्या जरूरी है कि वो डेवलपर का फेवरेट जॉनरा हैक एंड स्लैश ही हो? क्या कोई और जॉनरा भी डेवलपर लोग खेलते हैं गेम को बनाने के लिए, गेम को सही तरीके से भापने के लिए? या तो फिर वो अगर हैक एंड स्लैश गेम ही बनाना चाहता है तो सामने जाके उसको हैक एंड स्लैश गेम में महारत हासिल करनी पड़ेगी? ये छोटी छोटी सवाल हमारे मन में अक्सर आता है, तो आइए इस पर्टिकुलर वीडियो के माध्यम से इसको साझा करते हैं। दो तीन डेवलपर से बात करेंगे और उनसे यही सवाल पूछेंगे और आपको इसका जवाब जरूर मिल जाएगा। Enjoy the video. You revive some of your good old memories, and I'm doing it right now. So I want to ask you something critical thing. You know, being a developer. Okay, being a developer, you face lots of gameplays. You do lots of gameplays, and in between that, do you really think that as a developer we need to hop on like every genre of gaming so that to understand what is the core mechanism we are about to set in our upcoming new games? Is it really needed to play all those kind of genres? So I don't think that you do need to play all those types of genres. Like for example, I don't play shooters anymore. Like, I don't play competitive games. Okay. I'm not very good at them and I'm not very interested in them. But I know a lot of people, many of my friends, they do play a lot of those games. And they also enjoy it for the social aspect. Okay. Would you like to mention some games? Would you like to mention some games for the viewers? The ones that I play or the ones I don't play? Nah, the one you don't really love to play, but your friends play. Okay. I guess like some of the shooter games, I think like CSGO, even CS, Counter-Strike, Counter-Strike, bagera. Oh, definitely. Wo, Valorant, Destiny 2, PUBG, all of those games, like they're very popular in the world. So that, I totally understand. But for me, I think I'm a different type of gamer. And luckily, there are so many different genres. The great part about it is every genre has something new and it kind of makes you think of different things. And like sometimes my a very good fun thing for me to do is play like a cooking game, like Overcooked. Okay. Like I just love those types of games. Sometimes, I like turn-based RPG games. Sometimes I just like a casual chill game as well. So I think people should explore, people should try. I would definitely recommend, like, bahut surprise kar sakte game genre. So, like, Steam is such a great place to, like, find completely new types of games. And it can be a lot of fun. So, I think it's always good to know what else is out there. Mera ye tha ki, okay, let's start exploring technologies in a different domain. उस समय मैं बहुत ज़्यादा वीडियो गेम्स भी खेलता था। उस समय शायद से बैटलफील्ड 1 आया था, पर्सोना 5 भी मैं खेला है बहुत ज़्यादा, एंड होराइजन जीरो डॉन वगैरह उस समय सब चल ही रहा था। दैट वाज लाइक मुझे सीखना है कैसे आई कैन मेक दिस गेम। वैसे आपका फेवरेट गेम जॉनरा कौन सा था, इफ यू वुड लाइक टू से? जेआरपीजीस। याकूजा वगैरह तो आपके फेवरेट हुआ करते थे? फिर याकूजा जीरो मेरे पास प्लैटिनम है, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट है। फाइनल फैंटेसी 15 में मेरे पास प्लैटिनम है। पर्सोना 5 में प्लैटिनम नहीं है क्योंकि आई थिंक 150 आवर्स के बाद आई लॉस्ट द डेटा इन दैट, लाइक इट क्रैश एंड आई वाज लाइक ऑल दिस गेम्स आर यू प्लेड ऑन स्टीम, राइट? नहीं, आई हैड अ प्लेस्टेशन एट दैट टाइम। ओके, यू हैव प्लेस्टेशन। सो इफ यू हैव एनी पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट प्लीज डू लेट मी नो, तो मैं ये बी रोल पे लगा दूंगा, क्योंकि लोगों का ये धारणा होती है, मैं कभी मतलब ये बात पॉइंट आउट करना चाहता हूँ, लोगों का ये धारणा होती है कि कम्युनिटी पे जो भी इंडियन डेवलपर्स है, इंडियन डेवलपर्स, ये लोग गेमर नहीं होते, ये लोग बस गेम बनाने लग जाते हैं। तो ऐसा नहीं है भाई, हम लोग बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग विद अ प्लैटिनम किंग राइट नाउ ऑन द याकूजा गेम्स। सो कुडोस टू यू, तो प्लीज कंटिन्यू विद दैट जो भी आप कह रहे थे। नहीं,
तो गेम डेवलपर्स ने गेम्स बहुत ज़्यादा खेले हुए थे, इनफैक्ट जो भी नॉर्मल जो गेमर रहते हैं उनसे कई ज़्यादा, क्योंकि हम लोग जब गेम खेलते हैं हमारा ये था कि अच्छा इस कंसेप्ट में क्या हो रहा है, इस पर्टिकुलर सीन में क्या हो रहा है, कौन सा कोलाइडर कैसे काम कर रहा है, या फिर कोई सा अगर यूआई है तो यूआई और प्लेयर के बीच में कैसे इंटरेक्शन हो रहा है, या फिर कोई सा अगर स्क्रीन ट्रांजिशन हो रहा है तो लाइक कितना टाइम लग रहा है उसको और कैसे कम कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ें लाइक दिमाग में चलती रहती है. एंड जब से लाइक आई हैव स्विच्ड टू वर्किंग ऑन ब्रोकर लाइक फुल टाइम, तब से आई हैव नॉट बीन एबल टू एंजॉय एनी वीडियो गेम्स, क्योंकि लास्ट गेम मैंने खेला था कल्ट ऑफ द लैम्ब, विच इज़ अ वेरी वेरी रोग लाइट एंड टाइम मैनेजमेंट एंड लाइक अ फार्मिंग सिम काइंड ऑफ अ गेम. तो जब भी मैं खेल रहा था आई वाज लाइक अच्छा इसमें ये फार्मिंग एलिमेंट है, इसको मैं कैसे अपने गेम अगर इम्प्लीमेंट करना होगा तो मैं कैसे कर सकता हूँ, या अगर रोग ब्लाइट है तो उसमें कौन किस टाइप की एल्गोरिथम यूज हो रही है, अगर कोई सा कैरेक्टर मुझे डैमेज कर रहा है तो किस टाइप का वो मैकेनिज्म, किस टाइप का एनिमेशन उसको अटैक पैरामीटर्स में कन्वर्ट कर रहा है, लाइक वो सब दिमाग में चलता रहता है. तो एज अ गेम डेवलपर यू कैन नॉट एंजॉय द समवन एल्सेस गेम एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, बट वंस यू आर डन विद द गेम यू आर लाइक अच्छा अब तो मैं फ्री फॉक्टिव, अब तो आई कैन एंजॉय द गेम एज अ गेम एज इट वॉज इंटेंडेड टू बी फॉर अ प्लेयर.